हमें छींक क्यों आती है? क्या कोई नया कार्य शुरू करने से पहले या किसी के जाने से पहले अगर हम छींक दें तो वह बुरी या अशुभ होती है? इस सवाल का जवाब हमें खुद ब खुद मिल जाएगा जब हमें यह पता चलेगा कि हमें आखिर छींक आती क्यों है। धुआं, धूल, मिट्टी से या फिर एलर्जिक रिएक्शन से या फिर वायरल इन्फेक्शन हो, कुछ लोगों में टेम्परेचर की सडन वेरिएशन आ जाने के कारण, जैसे कि कुछ लोग एसी वाले कमरे से गर्मी में बाहर निकलते हैं या गर्मी से ठंडे कमरे में जाते हैं तो उनको छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। इसके बिना एकदम से तेज रोशनी में जाने से, जैसे खासतौर पर सूरज की रोशनी में जाने से हमें छींक आ जाती है या कई सारी छींकें एक साथ आ जाती है। इन सारे कारणों से हमारे नाक में एक एजिटेशन होती है और उस इरिटेशन से छुटकारा पाने के लिए हमारा शरीर का जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो एक्टिवेट हो जाता है। जैसे हमारे नाक में कोई भी फॉरेन पार्टिकल, अनवांटेड पार्टिकल्स जब एंटर करते हैं तो हमारा नाक में जो नर्व्स मौजूद है वो हमारे ब्रेन में सिग्नल पहुंचाती है, जहां पे स्नीज सेंटर में एक सिग्नल जाता है जिससे फलस्वरूप हमारा जो डिफेंस मैकेनिज्म है बॉडी का वो एक्टिवेट हो जाता है। जब वो एक्टिवेट होता है तो हमारी छाती की, हमारे गले की, वोकल कॉर्ड्स की, पेट की कई सारी मांसपेशियां एक साथ एकदम से कार्य करती हैं ताकि हमारे शरीर में जो भी अनवांटेड पार्टिकल्स हैं, डस्ट है, धूल मिट्टी है जो प्रवेश कर रहा है उसको बाहर निकाला जा सके, ताकि हमारी बॉडी को इन हार्मफुल सब्सटेंसेस से, पार्टिकल से बचाया जा सके, और जिसका परिणाम एक छींक के रूप में हमें देखने को मिलता है। अब आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे लिए छींक का आना अच्छा है या बुरा है। इसका बुरा पक्ष एक जरूर हो सकता है कि जब हमें किसी कुछ खास व्यक्तियों में हमें यह देखने को मिलता है कि कईयों को बहुत सारी एलर्जी रहती है, जैसे उनको बहुत सारी बार बार नज़ला, छींकें, जुकाम बार बार होता है। जब वो उनके डेली एक्टिविटीज को, उनके काम को बहुत हैम्पर करता है, वो अपने काम को, माइंड को एकाग्र नहीं कर पाते, कंसंट्रेट नहीं कर पाते, तो काफी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो ये छींकें बार बार आना, एलर्जी होना, वायरल इन्फेक्शंस में ऐसा होना, तो ये जरूर एक बुरा पक्ष है ज्यादा छींकें आने से। लेकिन इसको भी कुछ दवाओं के साथ या धूल, मिट्टी, धुआं, एलर्जन से परहेज करके काफी हद तक बचा जा सकता है। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया इसको लाइक और साझा जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। हमसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।